Good morning, dear students. In today's computer class, we are going to revise chapter 7, which is drawing with a computer. Okay, so in this chapter, I will explain you that how we can make drawings in computer. Okay, so like see, we all love making drawings. You all make drawing on your drawing book. We draw different kinds of shape and we fill colors in it. Okay, so for drawing on a drawing book, you need a pencil, eraser, sharpener, colors, right? So for making drawing in a computer, we also need a special kind of program, okay, which is called Paint. Okay, so Paint is a program which is used for making and coloring drawings in a computer. Okay, so MS Paint, Microsoft Paint. Okay, it is a software or program which we used for making and coloring drawings. Okay, so how to open MS Paint? For that, click on Start button first and then click on All Programs, and third step to choose Accessories and then choose Paint. Okay, Paint option from Accessories. Okay, as you will click on the Paint option, so this kind of window will appear. I have explained you in the live class also. Okay, and this kind of window will appear, and there are many tools. Tools means jo bhi cheeze aapko drawing banane ke liye zarurat padti hain, like jaise aap drawing book mein drawing banayenge, then you need pencil, eraser, colors. So here also for making drawing we need some tools like pencil, or for erasing drawing we need a eraser, for filling colors we need colors also. So all you all can see here in this window, there are many tools. Pencil tool is there, brush tool is there, eraser tool is there, and colors option is also there, which we can use for filling colors in our drawing. Okay, so the part of this window जो ये स्क्रीन ओपन होती है पेंट पे क्लिक करने पर, दैट इज कॉल्ड अ विंडो. तो दिस इज द विंडो ऑफ MS Paint. ओके, एंड दिस विंडो कंटेन्स मैनी टूल्स. इसमें बहुत सारे टूल्स हैं विद डिफरेंट नेम, लाइक जो ऊपर की साइड में एक जस्ट बिफोर द टाइटल बार देर इज अ क्विक एक्सेस टूल बार. क्विक एक्सेस टूल बार में क्या होता है, जब भी हम ड्राइंग बनाते हैं तो नॉर्मली तो जब आप ड्राइंग शीट में ड्राइंग करते हैं तो यू मेक ड्राइंग ऑन अ पेज, बट कंप्यूटर में तो हम इलेक्ट्रॉनिकली सब कर रहे होते हैं, तो यू नीड टू सेव योर वर्क. आपको अपने वर्क को सेव करना होता है, तो अपने वर्क को सेव करना, ओपन करना, ये इस तरह के कुछ टूल्स होते हैं जो आप बार बार यूज़ करते हैं. तो वो टूल्स कहाँ पर होते हैं, क्विक एक्सेस टूल बार में. ओके, एंड देन देयर इज़ अ ऑप्शन ऑफ पेंट बटन. तो पेंट बटन कंटेन्स डिफरेंट ऑप्शंस टू वर्क इन पेंट. पेंट में वर्क करने के लिए डिफरेंट ऑप्शंस होते हैं इस बटन में. ओके, नेक्स्ट इज दिस टैब. टैब क्या होता है, टैब इट कंटेन्स टूल्स अरेंज्ड इन डिफरेंट ग्रुप्स, मीन्स ऑन द बेसिस ऑफ देयर यूज. जैसे कि आपको ड्राइंग करने के लिए जो टूल्स चाहिए हैं वो एक ग्रुप में अरेंज किए गए हैं, शेप बनाने के लिए जो टूल्स चाहिए हैं वो एक ग्रुप में अरेंज किए गए हैं, कलर्स फिल करने के लिए जो भी कलर्स चाहिए हैं वो एक अलग ग्रुप में अरेंज किए गए हैं. तो टैब्स क्या होते हैं, ये टैब्स अलग अलग ग्रुप्स को अपने अंदर स्टोर करके रखते हैं. ठीक है, और ये जो ग्रुप्स हैं वो किस एक रिबन पर स्टोर किए जाते हैं. ओके, दिस लॉन्ग स्ट्रिप ऑन विच ऑल द ग्रुप्स आर अरेंज्ड इज कॉल्ड अ रिबन. ओके, एंड दिस वाइट पोर्शन इज कॉल्ड द ड्राइंग एरिया वेयर वी मेक drawing. Okay, now how to draw a rectangle in MS Paint. Rectangle हम कैसे बनाएंगे, तो for making different kinds of shapes हमारे पास shapes tool होते हैं, बहुत सारे shapes होते हैं. So for making rectangle we have rectangle tool. Okay, and with the help of this rectangle tool you can also draw a square. ओके, स्क्वायर के लिए कोई डिफरेंट टूल नहीं होता है, स्क्वायर बनाने के लिए हम रेक्टेंगल टूल को ही यूज़ करते हैं. तो जस्ट क्लिक ऑन द रेक्टेंगल टूल इन शेप्स ग्रुप, एंड विद द हेल्प ऑफ माउस यू कैन ड्रॉ द रेक्टेंगल. सिमिलरली यू कैन ड्रॉ अ सर्किल. फॉर मेकिंग सर्कल
सेलेक्ट द ओवल टूल, ठीक है, ओवल की हेल्प से हम सर्कल ड्रॉ करेंगे क्योंकि इसमें सर्कल के लिए अलग से टूल नहीं होता है ना, तो विद द हेल्प ऑफ द ओवल टूल आप उसको माउस से ड्रैग करेंगे एंड यू कैन ड्रॉ अ सर्कल विद द हेल्प ऑफ ओवल टूल. ओके, फॉर मेकिंग स्ट्रेट लाइन्स वी हैव लाइन्स ऑप्शन, लाइन्स लाइन टूल, तो बाई चूजिंग द लाइन टूल यू कैन ड्रॉ स्ट्रेट लाइन्स, बिकॉज जब हम फ्री हैंड कुछ भी ड्रॉ करते हैं पेंसिल से तो वी कान ड्रॉ स्ट्रेट लाइन्स, ओके, वो लाइन्स बिल्कुल स्ट्रेट नहीं आती हैं, तो विद द हेल्प ऑफ दिस लाइन टूल वी कैन ड्रॉ स्ट्रेट लाइन्स एंड यू कैन कलर, यू कैन चेंज कलर्स एंड यू कैन चेंज द थिकनेस ऑफ द लाइन फ्रॉम द साइज बटन. जो शेप्स ग्रुप होता है, शेप्स ग्रुप के जस्ट साइड में एक साइज का बटन होता है विच लुक्स लाइक दिस, तो विद द हेल्प ऑफ दिस साइज बटन यू कैन चेंज द थिकनेस ऑफ द लाइन. अगर आपको मोटी लाइन चाहिए तो आप मोटा भी चूज कर सकते हैं, आपको पतली लाइन चाहिए तो पतला भी चूज कर सकते हैं. ओके, विद द हेल्प ऑफ माउस. ओके, इरेजिंग अ ड्रॉइंग इट्स वेरी सिंपल, वी हैव इरेजर टूल, जस्ट पेंसिल टूल के पास में एक इरेजर टूल होता है, तो बाई चूजिंग दैट इरेजर टूल यू कैन इरेज योर ड्रॉइंग. आपको लगता है आपने कुछ गलत ड्रॉ कर दिया है तो आप उसे इरेज कर सकते हैं. ओके, और अगर आपको इरेजर का साइज बड़ा करना है तो क्लिक ऑन द साइज बटन अगेन, तो विद द हेल्प ऑफ दिस साइज बटन यू कैन इंक्रीज एंड डिक्रीज द साइज ऑफ इरेजर ऑल्सो. ओके, सी देयर आर डिफरेंट काइंड ऑफ शेप्स आर गिवेन इन एक्टिविटी सेक्शन, सो इट्स नॉट कंपल्सरी बिकॉज यू ऑल आर नॉट हैविंग कंप्यूटर्स एट होम, सो दैट एक्टिविटी पार्ट इज जस्ट ऑप्शनल. ओके, नाउ वी कैन ऑल्सो ड्रॉ यूजिंग द ब्रश टूल. ओके, सो जस्ट क्लिक ऑन द ब्रश टूल, देर आर मैनी काइंड ऑफ ब्रशेज यू कैन यूज एंड विद द हेल्प ऑफ ब्रशेज ऑल्सो वी कैन ड्रॉ शेप्स, लाइन्स, कर्व्स, एनीथिंग वी कैन ड्रॉ. ओके, इट वर्क्स लाइक अ पेंसिल बट इट लुक्स डिफरेंट फ्रॉम पेंसिल. ओके, ओके, नाउ द लास्ट पॉइंट इज फिलिंग कलर. आफ्टर मेकिंग ड्रॉइंग यू नीड टू फिल द कलर, सो फॉर दैट ऑप्शन क्लिक ऑन द फिल विद कलर टूल. ओके, एक बकेट का साइन होता है, क्लिक ऑन दैट फिल विद, दैट बकेट इज कॉल्ड फिल विद कलर टूल, उसका नाम क्या होता है, फिल विद कलर. ओके, तो क्लिक ऑन दैट दैट बकेट एंड देन चूज द कलर विच यू वॉन्ट टू फिल इन योर ड्रॉइंग. उसके बाद हम कलर्स पैलेट पर जाके कलर्स चूज करेंगे एंड देन क्लिक वे यू वॉन्ट टू फिल द कलर. जहाँ भी आपको कलर फिल करना है सिंपली वहाँ पर आप माउस से क्लिक कर देंगे तो कलर ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा. ओके, सो दैट्स ऑल फ्रॉम दिस चैप्टर. एट लास्ट वी हैव एक्सरसाइज पार्ट, सो रिवाइज एक्सरसाइज एंड दीज वन वर्ड क्वेश्चंस फ्रॉम द चैप्टर. सी यू ऑल इन द नेक्स्ट क्लास, टेक केयर ऑफ योरसेल्व्स, बाय बाय.